all, welcome back to Epilepsy Thursdays. I'm Casey and accept epilepsy. So throughout the month of March, we are concentrating on women and epilepsy. Yes, so there are certain things which only women experience and not men, because there are certain organs that only women have and men don't. Our bodies are different, so our hormonal changes, our menstrual cycles, our pregnancies, menopause, these are the things that men do not experience at all. So yes, I mean, they do experience hormonal changes, but we do have a different, we have different things that we experience compared to men who do not experience that. And since March 8th is Women's Day, March is somehow, we look at, I mean, March 26th is Purple Day, and we will be going live on my Instagram account, which is epilepsy_warrior_queen. But so throughout the month of March, basically we are concentrating on females. So March ka pura mahina hum khali mahilaon ke bare mein, mahilaen aur epilepsy, ye hamara topic hai, kyunki chand cheeze aisi hoti hai jo sirf mahilaen anubhav karti hai aur purushon ko wo anubhav nahi hota, jaise ki periods, menopause, pregnancy. तो हम उसके बारे में बात करने वाले हैं. लेकिन a big shout out to our today's sponsors, which are Sahasrabuddhi Foods. They have more than 15 different types of namkeen items. 15 से ज़्यादा उनके namkeen items हैं. And right now I'm holding this special multigrain shave and special moog shave. Can you see this? So aaple Maharashtrian Marathi manasa ahet, shave se hi vegvegle prakar ahet. Jar tumhi diet varti asal, je kay asal, tar tumhi hi special multigrain shave khau shakta, kiwa hi aapli ji moog shave ahe tyanchi, ती खाऊ शकता. नॉर्मल फक्त शेव नाही आहेत, त्यातही वेगवेगळे प्रकार आहेत. सो डू चेक देम आउट. येस, यू कॅन ऑर्डर ऑनलाईन एज वेल थ्रू देअर वेबसाईट, विच इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. डिस्क्रिप्शन बॉक्स मे आप जाके उनके ऑनलाईन जो वेबसाईट है उस पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं. त्यामुळे असा विचार करू नका की कुठे आम्हाला मिळू शकेल, काय मिळू शकेल वगैरे. तर पुण्यात बरीच दुकानंही आहेत जिकडे तुम्हाला त्यांचे आयटम्स मिळू शकतील. पण जर का नाही मिळाले तर तुम्ही ऑनलाईनही ऑर्डर करू शकता. डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये त्यांच्या वेबसाईटची लिंक मी लिहिलेली आहे. सो लेट्स गेट ऑन विथ आर टॉपिक ऑफ द डे. बट बिफोर दॅट क्वेश्चन. So today's question has been asked by XYZ ABC XYZ DEF. It's okay to create a fake account and ask questions. I encourage that. There are people who are not comfortable coming out and talking openly about epilepsy, which we are trying to change, but it is going to take time, so it's fine. फेक अकाउंट से अगर आप सवाल पूछते हैं तो भी कोई बात नहीं है, कोई झिझक नहीं है. तो आप ऐसे मत सोचिए कि हम फेक अकाउंट से सवाल पूछेंगे तो ये हमारा सवाल हमारे सवालों का उत्तर देगी या नहीं देगी. मैं ज़रूर आपके सवालों का उत्तर दूंगी, क्योंकि सवाल ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ना कि आपका अकाउंट. सो XYZ has asked me, hey,
Why some epileptic people look weak. I'm not teasing the people having epilepsy, but in my school, there was a boy named Pavan who had epilepsy. He looked fragile, was slow in his work, and even a little bit of stress he was not allowed to take. So neither parents nor teachers or we children gave him stress or anything because he used to get an epileptic seizure. But while playing or doing masti, his enthusiasm would be on seventh sky, and at that time he never got seizures. Why so? So I'm going to break it down into three parts because there are a lot of questions and I'm going to address them one at a time. The first one being, why do people with epilepsy look weak, fragile, or slow in their work, and why are we always exhausted? Well, people with epilepsy are always tired, exhausted, might look fragile. We are slow in our work at times, not every single time, but at times. And that is because of the medicines that we intake. So our medicines basically work as drugs that calm our nervous system down, which I've already spoken about in the past a lot of times. So this is exactly why we are always tired. We look exhausted. There are times when we look drunk. There are times when we look as if we are on some kind of illegal drug, and we might look fragile, we might be slow in our work. That is because of our anti-epileptic drugs, or as some people like to call them, anti-seizure medicines, whatever acronym you may prefer, AED or ASM. Wow, there are a lot of acronyms out there these days. So whichever acronym you may prefer, that it is because of that. So hum hamesha thake hare balhare hai ram aise kyu dikhte hain hum hamare kaam mein thode se slow kyun hote hain. तो ये हमारी दवाइयों की वजह से होते हैं, और ये मैंने बहुत बारी मैं ये बता चुकी हूँ. तो ये रहा पहला पार्ट आपके सवाल का. आपके सवाल का दूसरा पार्ट था कि कुछ भी अगर उन्हें उस पवन नाम के जो आपके स्कूल में पढ़ा करते थे, आपके क्लास में जो थे, उनको हल्का सा भी अगर स्ट्रेस दिया जाए तो सीजर आती थी, मिर्गी का दौर आता था. तो ऐसे क्यों? तो हमें पता नहीं है कि उनको एक्चुअली कौन सी एपिलेप्सी थी. ना आपको पता है ना मुझे पता है, क्योंकि आप छोटे थे और आपको ज्यादा जानकारी नहीं है. आपने जो सवाल पूछा है उसमें से साफ दिखाई पड़ता है. तो इसका उत्तर मैं नहीं दे पाऊंगी, क्योंकि हमें पता नहीं है कि उनको कौन से टाइप की एपिलेप्सी थी, और उन्हें जो मिर्गी का दौरा आया करता था वो एपिलेप्सी की वजह से था, या फिर नॉन एपिलेप्टिक सीजर्स जिनके बारे में मैंने आपको 2 साल पहले बताया था, शायद उसकी वजह से भी हो सकता है. हमें नहीं पता, क्योंकि हमें पता नहीं है कि उनको कौन से टाइप की एपिलेप्सी थी या है अभी भी. I cannot answer why he used to experience a seizure because of stress, anxiety, panic, since we are not aware of what kind of epilepsy that person had. So I cannot actually answer that per se. It might have been due to anxiety, panic, or social, even I get social anxiety at times, or I get awkward when I'm put in an environment wherein I'm supposed to socialize. So I cannot answer your question, since we are not aware of what kind of epilepsy
Pawan had. But then you stated that he never experienced a seizure when you people used to have fun or play. Well, that depends on what time you used to play. Because what happens is we take our medicines at certain point of time. Usually the first dosage is in the morning, early morning, especially if you're going to school. It is somewhere around 7-8, you know, so as to you get through the school timings. So it might be a possibility that by the time you used to have fun, the medicines had already entered his blood system and they might have started working. So his nervous system was already calm, and which is exactly why he never experienced a seizure. तो ऐसे हो सकता है कि क्या होता है, दवाइयां हम कौन से टाइम पे लेते हैं उसके ऊपर बहुत सारी चीजें निर्भर करती हैं. क्योंकि अगर जब छोटे होते हैं, हम जो पहला डोज होता है हमारे दवाइयों का, वो सुबह होता है अराउंड ब्रेकफास्ट के टाइम, या फिर अगर स्कूल जा रहे हो तो वो सुबह 7-8 बजे के टाइम पे पहला डोज होता है. तो ऐसे हो सकता है कि जब आप मस्ती कर रहे हो, जब मस्ती का टाइम आए, पीटी का टाइम आए, तब दवाइयाँ ऑलरेडी उनके शरीर में, उनके खून में घुल मिल चुकी होंगी और वो उनका काम करना ऑलरेडी दवाइयाँ खुद का काम करना शुरू कर दिया होगा दवाइयों ने. तो जिसकी वजह से उनकी जो नर्वस सिस्टम है वो ऑलरेडी शांत हो चुकी होगी, जिसकी वजह से उनको मिर्गी का दौरा नहीं आ रहा होगा. मैं वापस से ये कहूंगी, हमें नहीं पता कि उनको कौन से टाइप की मिर्गी थी, तो हम ज्यादा उसके बारे में नहीं बात कर पाएंगे. अगेन, सिंस वी डोंट नो व्हाट टाइप ऑफ एपिलेप्सी पवन हैड, वी कैन नॉट कमेंट ऑन इट. So big shout out again to our sponsors, which are Sahasrabuddhe Foods, plus Marathi bandhav ahet. मी आता जी घेतली आहे ती आपण चकली तर नॉर्मली आपल्याला माहिती असते. ही आहे स्पेशल मूंग चकली, मूंग की चकली है, ये है स्पेशल चकली. और चकली फिंगर्स भी, चकली स्टिक्स, उनके जो है स्पेशल चकली स्टिक्स, स्पेशल चकली आपण जे म्हणतो ना चकली तुकडा, तो ही ते त्यांच्याकडे अवेलेबल आहे. आय हॅव ऑलरेडी पुट देअर वेबसाईट इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स, सो आप ऑर्डर भी कर सकते हैं ऑनलाइन बिना झिझक के. ट्राय कीजिए, उनसे 15 से ज्यादा उनके नमकीन प्रोडक्ट्स हैं, सो डू ट्राय देम आउट एंड दे आर रियली टेस्टी. I'm not a big chakli fan, but I have loved their moong chakli. So yes, do try it out. Now let's get back to our original topic of the day. Today we are talking about hormones and seizures, hormones and epilepsy. So our very first question, or very first thing that we are going to talk about is, what exactly are hormones? Hormones are the chemical substances which are created in our organs and glands, and they travel through our blood system and reach each and every body part. So हिंदी में मैं ये कहूंगी कि हॉर्मोन्स होते क्या है. हॉर्मोन्स वो चीजें होती है जो एक केमिकल होता है, जो हमारे अंदरूनी जो ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि लंग्स हो, लीवर हो, या फिर ग्लैंड्स जो होती हैं जिन्हें ग्रंथियां कहा जाता है. हाँ जी, मैंने गूगल में देखकर ही ट्रांसलेट किया है हर एक हिंदी का शब्द. हमें नहीं पता, जब मेडिकल शब्द मुझे नहीं पता हिंदी के, तो इसलिए मैं कॉन्फिडेंटली कह सकती हूँ ग्रंथियां जो होती है.
उसमें ये केमिकल सब्सटेंस जो होता है, केमिकल जो होता है वो तैयार होता है, और ये हमारे बॉडी में हमारे ब्लड सिस्टम यानी हमारे खून खून से वो पूरे बॉडी में ट्रैवल करते हैं. नाउ व्हाट डू दे कंट्रोल? दे कंट्रोल आर मसल ग्रोथ, दे कंट्रोल आर हार्ट रेट, दे कंट्रोल आर हंगर, एंड इन फीमेल्स दे कंट्रोल द मेनस्ट्रल सिस्टम, दे कंट्रोल आर मेनस्ट्रल साइकिल. सो जो हमारे मसल्स होते हैं, मसल्स की डेवलपमेंट जो होती हैं, ये हॉर्मोन्स कंट्रोल करते हैं. हमारी जो भूख है, भूख कितनी लगती है नहीं लगती, वो हॉर्मोन्स कंट्रोल करते हैं. हमारा जो हार्ट रेट है वो भी हॉर्मोन्स कंट्रोल करते हैं. और महिलाओं में जो पीरियड्स होते हैं वो भी हॉर्मोन्स ही कंट्रोल करते हैं. नाउ स्टेरॉइड्स जो होते हैं, स्टेरॉइड्स मतलब क्या? स्टेरॉइड्स यानी जो आपको ये दिए जाते हैं, दवाइयां दी जाती हैं स्टेरॉइड्स की, जो आप बॉडी बिल्डर्स हैं आपको तो पता ही होगा, आपके प्रोटीन में स्टेरॉइड्स डाले जाते हैं, स्टेरॉइड का इंजेक्शन दिया जाता है, टैबलेट्स में भी आते हैं. ये स्टेरॉइड्स होते क्या है? ये स्टेरॉइड्स बेसिकली ऐसी चीज है जो हमारे सेक्स हॉर्मोन्स को कंट्रोल करती है. स्टेरॉइड्स आर नथिंग बट आर सेक्स हॉर्मोन्स. स्टेरॉइड्स बेसिकली कंट्रोल the level of our sex hormones, they influence our sex hormones. So if you are intaking steroids, they change the levels of your sex hormones. Now what are sex hormones? Sex hormones doesn't mean the feeling or the urge of having sex. No. सेक्स हॉर्मोन्स मतलब सेक्स करने की इच्छा रखने वाले हॉर्मोन्स नहीं होते. मतलब हाँ वैसे होते हैं, पर हमें सेक्स करना है कि नहीं करना है ये सेक्स हॉर्मोन्स डिसाइड नहीं करते. सेक्स हॉर्मोन्स हर एक लिंग में होते हैं, भले आप महिला हो या पुरुष हो या इतर कोई लिंग हो. सेक्स हॉर्मोन्स आर देयर इन एवरी टाइप ऑफ जेंडर, वेदर यू आर अ मेल अ फीमेल ट्रांस, इफ यू आर अ ह्यूमन बीइंग यू हैव दोज हॉर्मोन्स. व्हाट आर दे? आर एस्ट्रोजेंस, दे आर एंड्रोजेंस एंड प्रोजेस्टोजेंस. ये तीन टाइप के हॉर्मोन्स होते हैं जो हर एक इंसान के अंदर होते हैं. अभी इनकी लेवल ऊपर नीचे कितनी होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे बर्ताव करेंगे. हाँ जी, कमिंग बैक टू द टॉपिक, नाउ व्हाट डू दिस सेक्स हॉर्मोन्स इन्फ्लुएंस? दे डू नॉट इन्फ्लुएंस द अर्ज ऑफ यू वॉन्टिंग टू हैव सेक्स. They influence your muscle development, as I previously said, the muscle mass, your bone strength, your emotions. Thus, since your emotions are influenced and controlled, they also influence your behavior. ये जो sex hormones हैं, ये सेक्स करना है कि नहीं करना है ये कंट्रोल नहीं करते. ये कंट्रोल करते हैं आपके मसल्स कितने बढ़ेंगे या कम होंगे. तो ये जो स्टेरॉइड्स खाका के बॉडी बिल्डर्स जो हमारे खुद के मसल्स बढ़ाते हैं वो ऐसे बढ़ाते हैं, क्योंकि ये जो सेक्स हॉर्मोन्स है जिनके बारे में मैंने कहा, जो जिनका नाम है एस्ट्रोजेंस, एंड्रोजेंस और प्रोजेस्टोजेंस, ये जो होते हैं ये
इन्फ्लुएंस करते हैं आपके मसल कितने बढ़ेंगे या कम होंगे, आपकी जो हड्डियां हैं वो कितनी ताकतवर होंगी या नहीं होंगी, हड्डियों की ताकत। फिर ये कंट्रोल करते हैं आपके इमोशंस। हाँ जी बिल्कुल, आपके इमोशंस आपके सेक्स हॉर्मोन्स के ऊपर डिपेंड करते हैं और उसी की वजह से आप कैसे बर्ताव करेंगे वो डिपेंड होता है। सो बिफोर वी गो अहेड एंड टॉक अबाउट वेदर देर इज अ कनेक्शन बिटवीन हॉर्मोन्स एंड सीजर्स, अगेन अ बिग शाउट आउट टू आर स्पॉन्सरर्स विच आर सहस्त्र बुद्धे फूड्स। एंड यस, आई एम As I said, their website link is in the description box. So do check it out and you can order online. So don't worry about that. Now, क्या हॉर्मोन्स में और आपके आपको जो मिर्गी का दौरा आता है उसमें कोई कनेक्शन है? हाँ जी, है कनेक्शन है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि सेक्स हॉर्मोन्स इन्फ्लुएंस करते हैं आपकी जो आप कितने एक्साइट होंगे, आप कितने खुश होंगे, आप कितने ज्यादा आप में ऊर्जा निर्माण होगी, ये सेक्स हॉर्मोन्स डिसाइड करते हैं, ये सेक्स हॉर्मोन्स तय करते हैं, जिसकी वजह से आपको शायद मिर्गी का दौरा आ सकता है। क्योंकि एस्ट्रोजेंस जो होते हैं वो हमारे नर्व सेल्स को, हमारे नर्व सेल्स के ऊपर ऊर्जा निर्माण करना नहीं करना ये एस्ट्रोजेंस के हाथ में होता है। सो इज देयर अ कनेक्शन बिटवीन हॉर्मोन्स एंड यू एक्सपीरियंसिंग अ सीजर? वेल यस, बिकॉज एज आई सेड द सेक्स हॉर्मोन्स डिटरमिन योर इमोशंस। योर सेक्स हॉर्मोन्स आर द वंस हु इन्फ्लुएंस द एक्साइटेबिलिटी व्हेन इट कम्स टू योर नर्व सेल्स। एस्ट्रोजन especially determines the excitability when it comes to your brain cells. Estrogens excite your brain cells. So if you have a lot of estrogen being produced, your nerve cells might just get excited. And you know what happens when you get excited? We have already spoken about it in the past. But isn't there always a but? But are all seizures because of the hormones? Nope. Nope. Not all seizures are because of the hormones. हॉर्मोन्स की वजह से ही सारी सारे मिर्गी के दौरे जो आपको आप अनुभव करते हैं, क्या वो सारे के सारे दौरे हॉर्मोन्स की वजह से होते हैं? तो नहीं जी, सारे नहीं होते। कभी कभी हो सकते हैं हॉर्मोन्स की वजह से, कभी कभी नहीं भी हो सकते। तो ऐसे मत सोचिए कि हमेशा आपको मिर्गी का दौरा आता है माने आपके हॉर्मोन्स की वजह से ही आता है, तो ऐसे नहीं होता। बट यस, दे कैन इन्फ्लुएंस। हॉर्मोन्स डू हैव एन इन्फ्लुएंस। इट्स नॉट, यू कैन नॉट कंप्लीटली रूल आउट दैट फैक्टर एट ऑल, एज यू विल लर्न अबाउट इट इन द प्रिसीडिंग वीडियोस दैट यू विल वॉच ऑन माय चैनल कमिंग थर्सडेज। So seizure patterns do change because of the hormones. As you grow older, your hormonal, there are hormonal changes in a female. हमारे एक स्त्री में
ज्यादातर जैसे कि आपकी उम्र बढ़ती जाती है आपके हॉर्मोन्स बदलते जाते हैं, हॉर्मोनल पैटर्न जो होता है वो बदलते जाता है कि पहले तो आप युवा होते हैं, बाद में आपके पीरियड शुरू होते हैं, फिर अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहते हैं तो प्रेगनेंसी में हॉर्मोन्स बदलते हैं, फिर मेनोपॉज यानी पीरियड्स जब बंद हो जाते हैं तब हॉर्मोन्स बदलते हैं. सो एस्पेशली इट व्हेन इट कम्स टू फीमेल्स ड्यू टू द स्टेजेस दैट वी गो थ्रू व्हेन वी आर चिल्ड्रन, व्हेन वी हिट प्यूबर्टी, व्हेन वी स्टार्ट आवर पीरियड्स, व्हेन अ पर्सन डिसाइड्स टू बी to reproduce, be pregnant, at that time our hormones change and then there is menopause. So yes, and a female's hormones change quite a lot. We go through a roller coaster when it comes to hormonal changes. And there are fluctuations in our hormones regardless of these four steps, four stages of life that a female goes through. So regardless of these four stages, there are hormonal fluctuations. So you have to keep track of what kind of seizure you are experiencing at that point of time. You can take help from your parents, your caregivers, and you can track it down and you can write it down so as to it helps the neurologist to understand you better. तो क्या मर्दों में हार्मोनल चेंजेस नहीं होते? आप ये सवाल जरूर पूछोगे. तो भाई होते हैं ना, मर्द भी तो उनमें भी तो पहले वो युवक होते हैं और बाद में यौवन में चले जाते हैं. ऐसे नहीं होता कि खाली औरतों को ही हार्मोनल चेंजेस होते हैं, मर्दों में भी तो होते हैं भाई. जी बिल्कुल. लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, मर्दों की उतने एकदम तीव्रता से नजर नहीं आते जैसे कि लड़कियों के आते. उनकी टेस्टोस्ट्रोन लेवल जो होती है, टेस्टोस्ट्रोन नामक एक केमिकल होता है जो हमारे बॉडी में होता है, जो हमारे दिमाग को कंट्रोल करता है, जो हमारे दिमाग के चलन को कंट्रोल करता है कि कैसे हमारा दिमाग चलेगा. तो ये लड़कियों में भी होते हैं, ऐसे नहीं है कि सिर्फ लड़कों में टेस्टोस्ट्रोन होता है, लेकिन लड़कियों में जो टेस्टोस्ट्रोन की लेवल होती है वो कम होती है लड़कों से. तो इसलिए लड़कों में जो फर्क होता है वो इतनी आसानी से पता नहीं चलता जो लड़कियों में पता चल जाता है. ये फर्क है. और टेस्टोस्ट्रोन कम या ज्यादा होने की वजह से आपकी जो सेक्स करने की ऊर्जा है उसके ऊपर जरूर उसका फर्क पड़ेगा. और कोई कोई चंद दवाइयां भी होती है जो आपके टेस्टोस्ट्रोन को या सेक्स करने की इच्छा हो या ना हो उसको कम या ज्यादा कर सकती हैं मर्दों में. औरतों में भी होता है लेकिन मर्दों में हालांकि ज्यादा होता है. सो यू माइट आस्क मी, डू हॉर्मोन्स ओनली यू नो इन्फ्लुएंस वुमेन एंड सीजर्स एंड इट्स नॉट मेन? वेल नो, आई एम नॉट सेइंग दैट, बट द प्रॉब्लम इज व्हेन इट कम्स टू मेन इट इज नॉट सो ऑब्वियस, व्हिच इज व्हाई इट गोज It happens at a very invisible sort of a level. Because females experience periods or menstrual cycles, or we have obvious changes in our bodies, unlike men, it is stark,
starkly noticed when it comes to females. But men, when they hit puberty, their testosterone levels change. And due to that, there might be a fluctuation when it comes to them wanting to have sex with someone or not. There are some drugs that we are put on, as I said, AEDs or ASM, whichever acronym you want to use, which also influence their testosterone levels, which end up them, you know, them wanting to have sex or the lack of it. So yes, it is like, unlike women, we are like, you know, when it comes to us, it's starkly noticeable, unlike when it comes to men. I feel sorry for men for this reason. As we head to our last subtopic, which is it important to find out whether you are experiencing a seizure only and only because of your hormonal fluctuations and hormonal changes? हमारा आखिरी जो पढ़ाव है, आखिरी जो सब टॉपिक है आज के वीडियो का, वो है क्या जरूरी है ये जानना कि हमें जो मिर्गी के दौरे आते हैं वो केवल हमारे हॉर्मोन्स में होने वाले बदलाव की वजह से है? हाँ जी, ये जरूरी है जानना कि आपको मिर्गी का दौरा क्यों आ रहा है. क्या ये हॉर्मोन्स की वजह से है या फिर कुछ अलग अलग चीजों की वजह से है? ये जानना काफी जरूरी है, क्योंकि जब तक आप ये नहीं समझते, आप खुद को नहीं समझते, आप खुद के बारे में नहीं जानकारी लेते, तब तक आपके डॉक्टर भी आपको मदद नहीं कर पाएंगे. तो एक डायरी में लिखना शुरू कीजिए कि आपको दौरे कब आते हैं. क्या ये केवल पीरियड्स के दौरान आते हैं और बाकी टाइम नहीं आते, या फिर उसका पैटर्न क्या है? ये लिखना शुरू कीजिए, क्योंकि उसी की वजह से आपके जो डॉक्टर है वो आपको सही तरीके से वो आपका मार्गदर्शन कर पाएंगे, और डॉक्टर को भी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी आपको ट्रीटमेंट देने के बारे में. जब ट्रीटमेंट देने की जो एक प्रक्रिया है उसमें डॉक्टर आपकी सही तरह से मदद कर पाएंगे, अगर डॉक्टर को भी पता चलता है कि आपको मिर्गी के दौरे क्यों आते हैं. इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टू नो व्हाई यू आर एक्सपीरियंसिंग द सीजर्स. एज आई हैव सेड एन नंबर ऑफ टाइम्स, यू माइट एक्सपीरियंस सीजर्स विच आर एपिलेप्टिक और नॉन एपिलेप्टिक इन नेचर. So you have to know about your own self. You need to understand your own self. Once you know why you're experiencing the seizures, it becomes very easy for your neurologist, your epileptologist, or whoever you are getting treatment from, it becomes very easy for that person to guide you and to medicate you accordingly. So it is extremely important to know whether your seizures are hormonally driven or are they because of something else. So before we conclude, a big shout out to our sponsors, which are Sahasrabuddhi Foods. Today I'm talking about their chakli and save ke products hain unke.
आपल्या मराठी बांधव आहेत सहस्त्रबुद्धे फूड्स, श्रद्धा एंटरप्राइज, तर जरूर बघा. फक्त नॉर्मल चकली नाही आहे त्यांची. मला स्वतःला, मी एक काही चकली फॅन नाही खरं सांगायचं तर, पण मला त्यांची मूग चकली खूपच आवडलेली आहे. त्यांची ही स्पेशल चकली आहे आणि चकलीचे जे आपण ज्याला चकली तुकडे म्हणतो, चकली स्टिक्स, दे हॅव स्पेशल चकली स्टिक्स इज वेल. दे हॅव द सेव इज ऑल्सो नॉट द नॉर्मल सेव दॅट यू गेट. हमें जो हमारी हमेशा की सेव होती है वो नहीं है. मूंग सेव है, स्पेशल सेव है, मल्टीग्रीन सेव है. तो आप चेकआउट कर सकते हैं डायरेक्टली ऑनलाइन. अगर आपको ऑर्डर करनी हो तो उनकी वेबसाइट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखी है. इफ़ यू हैव एनी काइंड ऑफ क्वेश्चंस डू आस्क मी विदाउट एनी हेजिटेशन. आई एम ऑलवेज ओपन एंड आई एनकरेज क्वेश्चंस. कोई भी सवाल हो, छोटा या बड़ा नहीं होता, तो ज़रूर पूछिए. और जाते जाते मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जैसे मैंने पहले भी कहा था, हाँ जी कोई दवाइयाँ होती हैं, कुछ कुछ चंद दवाइयाँ हैं, चंद दवाइयाँ नहीं, एक्चुअली ऑलमोस्ट सारी दवाइयाँ हमारे हॉर्मोन्स में बदलाव लाती है. तो अगर आपको कुछ दवाइयाँ खा के कुछ अलग लग रहा हो, आप में ऊर्जा निर्माण होना या ना होना, ऐसी कुछ चीज़ें हो रही हो, तो डॉक्टर को ज़रूर बताइए. उनके साथ खुले आराम से बातें कीजिए, खुली तरह से बातें कीजिए, क्योंकि डॉक्टर आपको जज नहीं करने वाले. एक बार ही डॉक्टर को अगर पता चले कि आपको क्या फील हो रहा है, तभी वो आपकी मदद कर सकते हैं. इट इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट टू बी ट्रांसपेरेंट विथ योर डॉक्टर, बिकॉज देर आर मैनी medicines that we are put on which do influence our hormones, which do fluctuate our hormones. So it is better to be transparent with your epileptologist, neurologist, whoever is treating you. Just have an open discussion with that person, because once they know what you're going through, they can help you out in a better way. Unless and until they don't know what you're going through, they can't help you, right? If you do like the video, give it a thumbs up. I need validation. आपको likes और dislikes नहीं दिखाई दे रही क्योंकि मैंने वो option बंद कर दिया है. You won't be able to see how many likes this video has received and how many dislikes this video has received. And that is because I have switched off the option for viewers to know how many likes and dislikes a video has received, because of the hate mail and the trolling that people do, the discrimination that I face on a daily basis due to epilepsy and due to other certain things. So I have switched off that option, but I can see it. So do give it a thumbs up. I need that validation. subscribe कीजिए. Do subscribe to the channel so as to bell icon को click कीजिए ताकि आपको पता चलेगा कि नया video upload हुआ है या नहीं हुआ है. And अगर आपको जानकारी share करनी हो पर पता नहीं है कि कैसे लोगों तक हम पहुँचे, तो आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं. शेयर का बटन जो नीचे है वो दबाइए और आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आपको ये वीडियो कैसे शेयर करना है. सो डू शेयर द वीडियो इफ यू डोंट नो हाउ टू रीच आउट टू मोर पीपल एंड मेक देम अवेयर रिगार्डिंग एपिलेप्सी. जस्ट क्लिक द शेयर ऑप्शन, इट्स बिलो, एंड यू विल गेट different options as to where you want to share this video. And till next Thursday, stay strong, keep fighting, and as always, stay happy, stay golden.